हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। और आज मैं जाने वाली हूँ करनाला फोर्ट जो पनवेल में है। करनाला जाने के लिए दो तरीके हैं, या तो आप पनवेल स्टेशन पे उतरिए और वहाँ से रिक्शा ले लीजिए, या तो आपके पास अगर कोई व्हीकल है तो व्हीकल से भी जा सकते हो। मुझे कन्वीनियंट होगा व्हीकल से जाना, तो आज मैं अपने स्कूटी पे जाने वाली हूँ। सो लेट्स मीट यू देयर। हाय गाइस, अभी हम लोग करनाला बर्ड सेंचुरी आ चुके हैं। ऑलमोस्ट 35 to 45 मिनट्स लगा हम लोग को ड्राइव करके, क्योंकि 2 बार हम लोग भटक गए इसके वजह से। एंड इसकी यहाँ पे आने के बाद आपको अडल्ट के लिए 30 रुपीज एंट्री फीस, आधार कार्ड देना पड़ेगा। अगर आप 2 व्हीलर लेके आ रहे हो तो आपके लिए 25 रुपीज एक्स्ट्रा लगेगा। सो टोटल करने के बाद मुझे 95 रुपीज लगा। Any ideas? गाइस, अभी हम लोग ने बर्ड सेंचुरी देख लिया है और अभी हम लोग यहाँ पे आए हैं वे टू करनाला फोर्ट। सो दिस इज़ व्हाट द वे लुक्स लाइक। सो यहाँ से ऊपर जाएंगे तो हमें फोर्ट दिखेगा, तो लेट्स गो। सो गाइस, अभी हम लोग धीरे धीरे ऊपर जा रहे हैं और यहाँ पे से टूटी फूटी सीढ़ियाँ है, तो आराम से चलना, स्पोर्ट शूज़ या ट्रैकिंग शूज़ पहन के आना। और ऐसे आपको छोटे छोटे क्रैब्स बहुत दिखेंगे, या ऐसे क्रैब्स बहुत दिखेंगे, तो उनको कुचल मत देना प्लीज। बाय। सो गाइस, आपको ये रास्ता दिख रहा होगा, इस रास्ते से हम लोग स्कूटी पे आए थे, एंड देन फिर ये पूरा जंगल चल चल के हम लोग यहाँ से ऐसे आए हैं, और अभी हम लोग को और ऊपर जाना है। अभी हम लोग थोड़ा रेस्ट ले रहे हैं, एक ब्रेक लिया है हम लोग ने। ऐश्वर्या बहुत ज़्यादा थक गए हैं, और ये व्यू देख रहे हैं अभी हम लोग। गाइज, वी आर ऑलमोस्ट ऑन द टॉप। हम लोग पूरे टॉप पे आ चुके हैं। आप लोगों ने देखा हो सकता है, ये आपको दिख रहा है पीक, वहाँ पे जाना है अभी हम लोग को। यहाँ से बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है।
scenery. You guys have to come here. अब ये डोर से हम लोग ऊपर आ चुके हैं एंड आप यहाँ पे देख सकते हो प्रवेश द्वार लिखा है एंड ऐसे यहाँ से जैसे हम लोग प्रवेश द्वार में एंटर करने वाले हैं। और लेट मी शो यू गाइस द डोर। ये है डोर, देख सकते हो। ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा है। गाइस अभी ऑलमोस्ट 1:30 हो चुका है और हम लोग डिसेंड कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग प्रवेश द्वार के पास आए थे, तो यहाँ से अभी हम लोग नीचे जाने वाले हैं।
जा चुके हैं, ऑलमोस्ट 3:45 हो गया है और हम लोग को 1.5 आवर लगा है ना, 1.5 आवर लगा नीचे आने के लिए, और ऊपर जाने के लिए हम लोग को लगा 2.5 आवर्स। सो पूरा एक दिन रहेगा आपके पास टाइम तो ही आना, और बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। फ्रेंड्स के साथ आओ ताकि आपको हेल्प मिले, अकेले मत आना। सुबह जल्दी आ जाना ताकि आप लोग 3-4 o'clock तक फ्री हो जाओ। और ये सेंचुरी 5-5:30 बजे बंद हो जाता है, तो वो एक ध्यान में रखना, नहीं तो फिर आप ऊपर जाओगे एंड देन फिर सेंचुरी बंद हो जाएगा, फिर आप अटक जाओगे। तो अभी हम लोग यहाँ पे कैंटीन में बैठ चुके हैं और मैंने ऑर्डर किया है नॉन-वेज थाली, चिकन थाली, और ऐश्वर्या ने ऑर्डर किया है वेज थाली। नॉन-वेज थाली इज़ फॉर 150 रुपीज़ एंड ऐश्वर्या का जो वेज थाली है वो है 100 रुपीज़। तो बहुत रीजनेबल है प्राइस। तो जब मेरा खाना आ जाएगा मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या है खाने में। सो गाइस अभी हम लोग नीचे पहुंच गए हैं और अभी हम लोग घर पे जा रहे हैं। सो इट्स 4 o'clock। सो इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब। अंटिल नेक्स्ट टाइम, बाय।